Hello everyone, this is Kiran Chavlani, welcomes you to our Career Point YouTube channel. So today we are going to start our second lecture of our chapter Heredity and Evolution. In our last lecture, we studied about the heredity. Ki heredity kya hota hai? That is some characters jo ki pass on hota hai from one generation to another. Then what is evolution? We are going to understand in this lecture. Let's start. Heredity and evolution. Evolution, descent of organisms from common ancestors with the development of changes over time. जैसे जैसे धीरे धीरे जब कुछ development होते रहते हैं, we all know कि जो sexual reproduction होते हैं उनमें जो variations के chances होते हैं due to DNA copying और crossing over वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं. थोड़े थोड़े changes होने की वजह से जब एक person में continuously change आता जाता है, एक species में change आता जाता है, तो एक वो complete जो होता है उनके अंदर change जब हो जाता है, तो that is कि हमारे ancestors से अभी तक में जो आना, changes का आना, that is evolution. तो descent of organisms from common ancestors, common ancestors से हमारा थोड़ा सा अलग होना, with the development of changes over time, कुछ कुछ changes के बाद development होते जाना, that is evolution. So जो हमारे trait होते हैं, that is character, वो दो type के होता है, one is acquired trait and one is हमारा inherited trait. हम लोग कुछ जो traits होते हैं या कुछ characters होते हैं वो gain करते हैं, that is हमारे external environment से. एक हम लोग gain करते हैं जो actual हम लोग like जो हम लोग जब bond होते हैं तो हमारे parents से. So let's understand what is acquired trait. These are the traits which are developed in an individual due to special condition. कुछ special condition की वजह से जब एक complete जो baby होता है उसके अंदर ये develop होना, that is acquired trait. They cannot be transferred to the progeny. Like जब baby यहाँ हम लोग बड़े होते हैं, हम लोग कुछ चीज़ों को सीखते हैं, like the way of talking, the way we walk, और हमें कैसे discipline में रहना है, how we have to behave. तो ये सारी चीज़ें हैं जो हमने हमारी life long सीखी. तो that is हमारा inherited trait. वो हमने कहीं से acquire नहीं किया है, वो हमने just develop किया है हमारे body में. अब ऐसा नहीं है कि हमारा English pronunciation बहुत अच्छा है, तो अगर वो जो parents हैं उनका English pronunciation अच्छा है, तो जो baby होगा उसका भी English pronunciation अच्छा ही हो. That depends कि वो अपने pronunciation पे कितना work कर रहा है. तो similarly ये जो acquired traits होते हैं ये हमारे पूरा all over the life जो होता है हम लोग इसे gain करते हैं और ये कभी भी species में transfer नहीं होते हैं. They cannot be transferred to the progeny. Progeny के अंदर ये कभी भी transfer नहीं होते हैं. They cannot direct evolution. एग्जाम्पल लो वेट ऑफ स्टार्विंग बीटल्स, ये कभी भी इवोल्यूशन नहीं हो सकता एकदम से, ये कोई चेंज नहीं है. लाइक कभी कभी हम लोग बहुत ज़्यादा वेट गेन कर लेते हैं, तो वेट गेन करना इज़ नॉट कि हमने डिराइव किया होगा कोई ट्रेट, दिस इज़ हम लोगों ने ओवर इनटेक किया फूड का जिसकी वजह से हमारा जो वेट था वो पुट ऑन हो गया, दैट इज़ हमारा एग्जाम्पल ऑफ एक्वायर्ड ट्रेट. Similarly, inherited trait, these are the trait which are passed from one generation to the next. ये वो trait होते हैं जो एक generation से next generation में pass on होते हैं. जैसे हमारे parents का hair color होना, similarly baby के अंदर होना, like बहुत सारे parents होते हैं जो fathers होते हैं उनके usually जो hair curly होते हैं, तो उनके जो son होते हैं और like daughters होती हैं उनमें बहुत similar, बहुत मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि उनके भी कर्ली हेयर्स आते हैं. तो हम लोग बहुत रिजेंबल करते हैं कि हाँ इसको जो कर्ली हेयर्स हैं वो उनके पापा से या मम्मा से मिला है, दैट इज़ वो हमारा जो होता है इनहेरिटेंट ट्रेट होता है जो कि वन जनरेशन टू अदर जनरेशन पास ऑन होता है. सेकेंड इज दे गेट ट्रांसफर टू द प्रोजेनी, ये जो प्रोजेनी है उसमें ट्रांसफर करते हैं. लाइक जैसे जैसे लाइफ लॉन्ग जो प्रोजेनी आती जाती है, जनरेशन चेंज होती जाती हैं, तो ये बेबी में सिमिलरली ट्रांसफर भी होते हैं. दे आर हेल्पफुल इन एवोल्यूशन, और ये जो ट्रेट होते हैं ये हेल्पफुल होते हैं एवोल्यूशन में, क्योंकि अगर आपका कैरेक्टर पास ऑन हो रहा है तो उसमें अगर कुछ एकदम से चेंजेस आएंगे दैट विल लीड टू इवोल्यूशन. एग्जाम्पल कलर ऑफ आइज एंड हेयर, जैसे हमारे हेयर और आइज के कलर होना, बहुत सारे बेबीज होते हैं लाइक अगर उनके पेरेंट्स जो होते हैं उनके ब्राउन कलर होते हैं, जो बहुत ज़्यादा फेयर लोग होते हैं उनके यूजुअल जो कलर होता है हेयर कलर वो ब्राउन कलर होता है, तो अगर उनके बेबी जो होते हैं डेवलप होते हैं तो उन बेबीज़ में भी बहुत सारा ऐसा 50% चांसेस होता है कि उनके हेयर भी ब्राउन होते हैं. तो दैट इज़ जब हमारा कोई कैरेक्टर है वो ट्रांसफ़र हो रहा है तो वो हमारा इनहेरिटेंट ट्रेट होगा, एंड एक्वायर्ड इज़ जो हमने जस्ट लाइफ लॉन्ग हमारा एक्वायर किया या जस्ट मतलब सीखा उस चीज़ को. मैकेनिज्म ऑफ इवोल्यूशन, इवोल्यूशन का एक मैकेनिज्म होता है यूजुअली, दिस इज़ जो सिचुएशन है तीनों के हिसाब से. फर्स्ट वन में हमें बताया गया है कि जो फर्स्ट वन था उसमें ग्रीन कलर के बीटल्स जो थे वो सर्वाइव कर गए, इट मींस कि नेचर ने उनको सेलेक्ट किया.
अगर नेचर ने सेलेक्ट नहीं किया होता, लाइक अगर उनका ग्रीन की जगह ब्लू कलर का, अगर कभी लाइक ग्रीन की वजह से वो बेटे खुद भी ग्रीन थे एंड उनका नेचर भी ग्रीन था, तो नेचर ने कहीं ना कहीं उनका ग्रीन कलर सेलेक्ट किया एंड उनको सर्वाइव करने में हेल्प किया. सेकेंड इक्वेशन में एकदम से कुछ ऐसा ड्रिफ्ट आया, एकदम से कुछ ऐसा चेंज हुआ जिसकी वजह से रेड बीटल्स एलिफेंट के भले ही फुट रखने की वजह से, हो सकता है वहाँ पे बुश के अंदर फायर भी कॉज हो सकती है, बट एनी हाउ कुछ ऐसा हुआ जिसकी वजह से जो उनके स्पीशीज थी उनके अंदर बहुत ज़्यादा चेंजेस आ गए. एंड लास्ट वन इज यहाँ पे जैसे मेल नरिशमेंट आप देख रहे हो, दैट इज सर्वाइवल फॉर द फिटेस्ट, कि लास्ट जो ऑप्शन होता है हमारा एवोल्यूशन में, दैट इज अगर आप फिटेस्ट हो तो आप सर्वाइव करोगे, अगर आप फिटेस्ट नहीं हो तो आप इवेंचुअली मर जाओगे. सो वन इज हमारा जेनेटिक ड्रिफ्ट, इट इज अ रैंडम चेंज इन द फ्रीक्वेंसी ऑफ अलील जीन पेयर इन अ पॉपुलेशन ओवर सक्सेसिव जनरेशन. जनरेशन टू जनरेशन एकदम से रैंडम चेंजेस आना उनकी फ्रीक्वेंसी ऑफ अलील्स में, उनके कैरेक्टर्स के अंदर इन अ पॉपुलेशन ओवर सक्सेशन जनरेशन, और बहुत सारे सक्सेशन जनरेशन में. ऐसा नहीं है कि अगर कोई चेंज आएगा तो वो एक बार में आ जाएगा, चेंजेस जो होते हैं वो बहुत मतलब लाइक टाइम अगो के बाद होते हैं, एंड ये बहुत चेंजेस स्लो चेंजेस होते हैं, बहुत धीरे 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 होते हैं, तो एक बार में आप उन्हें विजिबल नहीं कर सकते हो. जब एकदम से कुछ चेंज आता है, लाइक छोटे छोटे चेंजेस, जब एक टाइप ऑफ बहुत बड़ा चेंज बन जाता है, तब जाकर हम उन पर फोकस कर पाते हैं कि यस दिस इज अ इवोल्यूशन. नेक्स्ट, नेचुरल सेलेक्शन, द प्रोसेस बाय विच नेचर सेलेक्ट्स एंड कंसोलिडेट दोज ऑर्गेनिजम्स विच आर मोर सुटेबली अडॉप्टेड एंड पजेस फेवरेबल वेरिएशन. कभी कभी जब हमारे अंदर इवोल्यूशन होता है, तो इवोल्यूशन कुछ ऐसे होते हैं जो कि नेचर के हिसाब से बहुत पॉजिटिव होते हैं, तो जब वो इवोल्यूशन नेचर को एक्सेप्ट हो जाते हैं, लाइक हमारा जिराफ का नेक का लंबा होना, दैट वॉज नेचर सेलेक्शन, क्योंकि जब जिराफ की जो नेक होती है वो लंबी होती है, तो जिराफ को फूड को इनटेक करना होता था. धीरे धीरे पहले उनकी नेक बहुत छोटी होती थी, जिसकी वजह से वो जो ट्री था या कहीं पे भी लीव जो होते थे यूजुअली वो नहीं खा पाता था, इनटेक नहीं कर पाता था, जिसकी वजह से उनकी स्पीशीज़ को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी. बट धीरे धीरे जैसे उन्होंने अपनी नेक को लॉन्ग किया एंड वो बहुत ईजिली वहाँ तक पहुँच जाते थे, एंड जो भी उन्हें इनटेक करना होता था या ईट करना होता था, लीव्स या ट्रीज, वो ईजिली उस चीज़ को ईट कर सकते थे. दैट इज़ कहीं ना कहीं नेचर के हिसाब से हम खुद को इवॉल्व कर रहे हैं. जैसे ग्रीन कलर का बीटल्स का होना, तो बीटल्स जैसे ही ग्रीन हो गए, तो ग्रीन बीटल्स में नेचर से वो लाइक बहुत अच्छे से कनेक्ट कर रहे थे, ग्रीन कलर के थे तो बुशेस में वो इजिली छिप सकते थे, दैट इज उनका नेचर के थ्रू सेलेक्ट होना. तो कुछ कैरेक्टर ऐसे होते हैं जो हम नेचर को कनेक्ट कर जाते हैं एंड वहाँ से वो जो नेचर होता है हमें सर्वाइव करने में हेल्प करता है, दैट इज नेचुरल सेलेक्शन, कि नेचर ने हमें सेलेक्ट किया. नेक्स्ट इज एक्सपेरिमेंटल प्रूफ ऑफ केमिकल एवोल्यूशन, दैट इज कि हम लोगों के इवोल्यूशन के बारे में क्या कहना है. हम लोगों ने ये तो पढ़ लिया कि हमारे यहाँ पे कुछ ऐसे कैरेक्टर्स होते हैं जो हम एक्वायर करते हैं, कुछ इनहेरिटेड करते हैं. फिर हमने ये भी पढ़ा कि हमारे यहाँ पे इवोल्यूशन होते हैं, जो इवोल्यूशन होते हैं दैट इज चेंजेस. तो ये जो चेंजेस होते हैं ये तीन टाइप से हो सकते हैं, या तो जेनेटिक ड्रिफ्ट हो सकता है, एकदम से अलील्स के अंदर कैरेक्टर्स के अंदर चेंजेस आ जाना जो कि ज़्यादा मोर बेटर हो, तो वो जो स्पीशीज होती है वो लॉन्ग लाइफ रह लेती है. वन इज कि नेचर ने सेलेक्ट कर लिया, नेचर हमें सेलेक्ट कर लेती है, या नेचर के हिसाब से अगर हम अप्रोप्रिएट हैं तो नेचर में हम लोग कवर हो जाते हैं, एंड जो हमारे प्रेडेटर्स होते हैं वो हम लोगों को इनटेक नहीं कर पाते, जो प्रे होते हैं वो हम लोगों को प्रेडेटर्स को इनटेक नहीं कर पाते. लास्टली दैट इज़ हमारा नेचर सेलेक्शन, सर्वाइवल फॉर द फिटेस्ट भी होता है. अगर आप फिट हो तो आप सर्वाइव करोगे. यूजुअली आपने देखा होगा कि बहुत सारे एनिमल्स होते हैं फॉरेस्ट के अंदर, एक दूसरे से लड़ते रहते हैं. अगर लाइक हम लोग बात करें किसी भी दो एनिमल्स के बीच में, तो जो उनमें से फिट होगा वो सर्वाइव करेगा, वरना सेकेंड वन उसे इनटेक कर लेगा या उसे मारकर खा जाएगा. तो दैट इज़ कि जो फिट होगा वो सर्वाइव करेगा. सिमिलरली हमारे ओरिजिन से रिलेट भी जो हैनले थे, उन्होंने एक एक्सपेरिमेंटल वे में ये शो किया कि कैसे हम लोग इवॉल्व हुए होंगे, या यहाँ पर हमारी लाइफ की ओरिजिन कैसे हुई होगी. NCERT में एक बहुत छोटे से बॉक्स में ये पूरा एक्सपेरिमेंटल एक्सप्लेनेशन है. अकॉर्डिंग टू सम साइंटिस्ट, हमारे यहाँ पे कुछ गैसेस या कुछ सब्सटेंसेस ऐसे थे जो कि एनवायरनमेंट में पहले से ही प्रेजेंट थे. ड्यू टू हाई टेम्परेचर ऐसा कुछ कॉज हुआ जिससे हाई टेम्परेचर में ये मॉलिक्यूल्स जो सब्सटेंसेस थे, गैसेस थे, इनके मॉलिक्यूल्स टूट गए एंड वो वाटर और अमीनो एसिड्स, दैट इज़ हमारा प्रोटीन यूनिट्स अमोनिया, इनमें डेवलप हुए, जिसकी वजह से वहाँ पे सबसे पहले जो लाइफ थी वो वाटर के अंदर स्टार्ट हुई. तो उनका एक्सपेरिमेंटल वे समझाने के लिए
उन्होंने लाइक एक पूरा जो हेनले थे उन्होंने पूरा एक्सपेरिमेंटल वे दिया था कि कैसे हम इस चीज़ को समझा सकते हैं या कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं कि हाँ ये ओरिजिन हुआ होगा इस तरीके से. बट इसको हम कन्फर्म थ्योरी नहीं मानते हैं. सबसे ज़्यादा एक्सेप्ट ये थ्योरी की गई है जो हम पढ़ते हैं कि हाँ ऐसा हुआ होगा तभी यहाँ पे अर्थ पे लाइफ जो है वो पॉसिबल हुई. बट कम्प्लीटली वी आर नॉट श्योर कि हाँ यही रीज़न हो सकता है ओरिजिन ऑफ लाइफ का. जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो कि बहुत वाटर को बॉयल करके बॉयलिंग वाटर एड्स वाटर वेपर टू द आर्टिफिशियल एटमॉस्फेयर. जो वाटर वेपर्स हैं वो उसमें एटमॉस्फेयर में आर्टिफिशियली एटमॉस्फेयर के अंदर जो आपको पता होगा ह्यूमिड जो हमारा टेम्परेचर होता है दैट इज एटमॉस्फेयर के अंदर कहीं ना कहीं वाटर ड्रॉपलेट्स जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं. कभी ज़्यादा होते हैं कभी कम कंटेंट में होते हैं. दैट इज़ ज़बरदस्ती वाटर को बॉयल किया गया है ताकि वाटर वेपर्स जो हैं हम आर्टिफिशियल जो इन्वायरमेंट एटमॉस्फेयर होता है उसे बना सकें. यहाँ पे इलेक्ट्रिक स्पार्क चैम्बर है जहाँ पे मैंने आपको जैसे बताया था कि कुछ गैसेस कुछ मॉलिक्यूल्स ऐसे थे जो कि प्रेजेंट थे. तो यहाँ पे हमारा मीथेन अमोनिया हाइड्रोजन एंड वाटर ये कुछ सब्सटेंसेस थे जो ऑलरेडी हमारे एनवायरनमेंट में पहले के टाइम पे ऐसा सपोज किया जाता है कि प्रेजेंट होंगे. जब इलेक्ट्रिकल स्पार्क इज हमारे यहाँ पे थंडरिंग होती है जब बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर होता है तो उस हाई टेम्परेचर को शो करने के लिए इलेक्ट्रिक स्पार्क्स शो किया गया है. दैट इज एनर्जी फ्रॉम द स्पार्क पावर रिएक्शन अमंग मॉलिक्यूल्स थ्रू टू बी प्रेजेंट इन अर्थ्स अर्ली एटमॉस्फेयर. ऐसा सोचा गया है कि हमने मतलब लाइक पहले के टाइम पे जो टेम्परेचर हुआ होगा उस टाइम पे जब ये ब्रेक डाउन हुए वैसा ही टेम्परेचर प्रोवाइड करने के लिए हमने इलेक्ट्रिक स्पार्क्स जो हैं वो दिए हैं. एन इलेक्ट्रिक स्पार्क्स स्ट्यूमुलेट्स अ लाइटनिंग स्टॉर्म. बिल्कुल जैसे हमारे यहाँ पे लाइटनिंग स्टॉर्म होता है थंडरिंग होती है बिल्कुल इलेक्ट्रिकल जो स्पार्क है वैसा का वैसा बिहेव कर रहा है. देन जैसे ही यहाँ से ये मॉलिक्यूल्स टूटते हैं तो ये नीचे वाटर के फॉर्म में आते हैं. दैट इज कूल वाटर फ्लो. यहाँ पे एक टाइप ऑफ कंडेंसर लगा होता है. इन कंडेंसर का काम होता है जब एकदम से ये टूट कर जब आते हैं तो ये बिल्कुल हीटेड वे में होते हैं वेपर्स फॉर्म में होते हैं. जो कंडेंसर होता है इनको कूल डाउन करता है वेपर्स को एंड वापस से वाटर फॉर्म करने में हेल्प करता है. व्हेन द हॉट गैसेस इन द स्पार्क चैम्बर आर कूल्ड वाटर वेपर कंडेंसेस एंड एनी सॉल्यूबल मॉलिक्यूल प्रेजेंट आर डिसॉल्व. जितने भी अगर सॉल्यूबल मॉलिक्यूल्स हैं तो वो डिसॉल्व हो जाते हैं उस वाटर के अंदर और जितने भी हीट वेपर्स हैं वो कूल डाउन होकर वाटर में लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती हैं. जैसे ही ये लिक्विड जो है यहाँ से आया तो जब हमने इसको कलेक्ट किया इस लिक्विड को तो इस लिक्विड के अंदर हमें ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स मिले वाटर के साथ साथ. और ये ऑर्गेनिक जो मॉलिक्यूल्स थे दैट वाज हमारे कहीं ना कहीं अमीनो एसिड्स दैट इज अ प्रोटीन यूनिट. कुछ कार्बोहाइड्रेट कुछ प्रोटीन जो थे वो डिराइव किए गए जिससे ये पता चला कि हमारा जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है लिविंग सेल होता है दैट इज अ पीस ऑफ अमीनो एसिड्स और प्रोटीन. तो अगर प्रोटीन इस टाइम पे अगर ऐसे फॉर्म हो सकता है तो मस्ट बी ऐसा ही कोई हुआ होगा प्रोसेस उस टाइम पे जिसकी वजह से यहाँ पे अर्थ पे जो लाइफ थी वो पॉसिबल थी. और तभी हम लोग जब डाइवर्सिटी पढ़ते हैं तो हर चीज की डाइवर्सिटी हम लोग वाटर से स्टार्ट करते हैं क्योंकि वो किस फॉर्म में थी जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स थे वो वाटर में डिसॉल्व फॉर्म में मिले. नेक्स्ट इज इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप. जब हम इवोल्यूशन के बारे में पढ़ रहे हैं तो हम लोगों को कहीं ना कहीं इवोल्यूशन के बारे में स्टडी करने के लिए कुछ ऐसे स्टडिंग मटेरियल चाहिए ताकि हम समझ पाएं कि इवोल्यूशन कैसे हुआ होगा किस तरीके से हुआ होगा. इन दैट सेम वे हम लोग कंप्लीट हमारे फॉसिल्स के बारे में और इवोल्यूशन स्टडीज करते हैं. दैट इज कभी कभी हम लोग फॉसिल्स जो है वो इसके बाद वाले में समझेंगे इसके बाद वाली स्लाइड में समझेंगे. अभी हम राइट नाउ आते हैं हमारे होमोलॉगस और एनालॉगस ऑर्गन में. इवोल्यूशन को स्टडी करने के दो तरीके हैं. या तो हम बोन्स उनके फॉसिल्स को स्टडी करें. सेकेंडली वो जिस टाइप के अपियर हो रहे हैं उसको स्टडी करें. समटाइम जस्ट ऑर्गेनिजम्स को देखकर उनका स्ट्रक्चर देखकर उनके फंक्शन देखकर हमें बताना होता है कि हमें जस्ट सजेस्ट करना होता है या हमें अज्यूम करना होता है कि ये किस टाइप के ऑर्गन्स रहे होंगे एंड उनका इवोल्यूशन जो है वो किससे कनेक्ट कर रहा होगा कैसे कनेक्ट कर रहा होगा. तो ऐसे इवोल्यूशनरी स्टडीज़ के लिए हमने ऑर्गन्स को दो पार्ट्स में डिवाइड किया है. वन इज होमोलोगस ऑर्गन एंड सेकेंड इज एनालोगस ऑर्गन. तो यूजली होमोलोगस ऑर्गन्स मॉर्फोलॉजिकल एंड एनाटॉमिकली एविडेंस. These are the organs that have same basic structural plan and origin but different function. ये कुछ ऐसे लाइक ऑर्गन्स होते हैं होमोलोगस ऑर्गन ऐसे ऑर्गन्स होते हैं जो हमारे अंदर मिलते हैं क्योंकि बहुत डिफरेंट जो एनिमल्स हैं उनके अंदर सेम ऑरिजिन है उनका सेम स्ट्रक्चर है बट जिनके फंक्शंस हैं वो बिल्कुल डिफरेंट हैं. फोर लिम्स एग्जाम्पल फोर लिम्स ऑफ हॉर्स जो होते हैं जो हम हॉर्स के फोर लिम्स होते हैं आगे के जो लेग्स होते हैं दैट इज़ उनके रनिंग में काम आते हैं जबकि विंग्स ऑफ बैट होते हैं उनके फ्लाइंग में काम आते हैं.
पो ऑफ कैट होते हैं वो उनके वॉक, स्क्रैच और अटैक में काम आते हैं, जबकि जो फोर लिम्स होते हैं हॉर्स के, विंग्स होते हैं बैट के, ये सारे के सारे स्ट्रक्चरल बिल्कुल सेम होते हैं, राइट? तो कहीं ना कहीं इनके जो कैट के पॉज होते हैं वो भी बिल्कुल स्ट्रक्चर में सेम होते हैं, तो इनके स्ट्रक्चर बिल्कुल सेम है. इट मीन्स हम ये बोल सकते हैं कि इनका स्ट्रक्चर सेम है तो इनके एंसेस्टर्स भी कहीं ना कहीं सेम हुए होंगे. एंड इन्होंने अपने फंक्शंस के एवोल्यूशन, क्योंकि ऑब्वियसली बात है हॉर्स जो है वो रनिंग बहुत ज़्यादा फास्ट करता है, वो स्क्रैचेस कैट की तरह नहीं मार सकता या वो नॉर्मल वॉक नहीं कर सकता, इतना सॉफ्ट पैडेड वॉक वो नहीं कर सकता. इट मीन्स कि उन्होंने बाद में एंसेस्टर्स इनके सेम रहे होंगे बट अकॉर्डिंग टू देयर फंक्शन उन्होंने धीरे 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 अपने फंक्शंस के अंदर डेवलपमेंट किए एंड ये डाइवर्सिफाई हो गए. सेकेंडली दैट इज एनालॉगस ऑर्गन. दीज आर द ऑर्गन्स दैट हैव डिफरेंट ऑरिजिन एंड स्ट्रक्चरल प्लान बट सेम फंक्शन. इट मीन्स जो हमारे एनालॉगस ऑर्गन्स होते हैं ये ऐसे ऑर्गन्स होते हैं जिनके फंक्शन तो बिल्कुल सेम है बट इनके जो स्ट्रक्चर है, ऑरिजिन है, वो बिल्कुल डिफरेंट होता है. इट मीन्स अगर स्ट्रक्चर सेम नहीं है तो पक्की बात है कि इनके एंसेस्टर्स तो कभी एक रहे नहीं होंगे. इट मीन ये डिफरेंट एंसेस्टर्स को बिलोंग करते हैं बट ड्यू टू सेम फंक्शन तो इन्होंने धीरे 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 अपने आप को कुछ इस तरीके से इवॉल्व किया कि उन्हें सेम फंक्शन करना पड़े. फॉर एग्जाम्पल विंग ऑफ बैट, जो बैट के विंग्स होते हैं, elongated fingers with skin folds, जो हमारे जो इनके पास जो होते हैं elongated fingers होते हैं skin folds के पास, wings of bird, feathery covering along the arm, इनके भले स्ट्रक्चर बिल्कुल डिफरेंट है. जो विंग्स होते हैं बर्ड्स के उनके फेदर्स होते हैं आर्म में, जबकि जो बैट होता है बैट के फेदर्स कभी नहीं दिखेंगे आपको, उनकी स्किन होती है एंड वो बिल्कुल ऐसे अनफोल्डिंग वे में होती है, elongated बिल्कुल उनकी स्किन होती है. अगर आपने कभी बैट को देखा हो बहुत पास से नियर बाय से, तो यूजुअली इनके स्ट्रक्चर बिल्कुल अलग अलग हैं, मतलब एक की स्किन की लेयर है, एक के फेदर्स की लेयर है, बट दोनों के फंक्शन कहीं ना कहीं फ्लाइंग ही होते हैं. दोनों के जो विंग्स हो या उनके फेदर्स हो, दोनों हेल्प उन्हें कहीं ना कहीं फ्लाइंग में ही कर रहा है. इट मीन्स फंक्शन तो सेम है बट एंसेस्टर्स और ऑरिजिन और उनका स्ट्रक्चर बिल्कुल डिफरेंट है. नेक्स्ट इज पैलियोन्टोलॉजी. दैट इज पैलियोन्टोलॉजी इज हमारा फॉसिल्स के बारे में स्टडी करना. तो इज द स्टडी ऑफ पास्ट लाइफ ऑन द बेसिस ऑफ फॉसिल रिकॉर्ड्स. हमारे फॉसिल रिकॉर्ड्स के बेसिस पर जब हम बहुत पुरानी लाइक स्टडीज़ करते हैं, ऑब्वियसली बात है हर किसी को ये बहुत एक्साइटमेंट रहता है कि ये जाने कि हम इवॉल्व किससे हुए होंगे. जब हम सुनते हैं कि अर्ली मैन में जब हम चैप्टर पढ़ते हैं हमारे SST के अंदर, कि तो हम कितना शौक हो जाते हैं एकदम से कि हाँ हम किसी एक बंदर में से इवॉल्व हुए हैं, लाइक एक एप में से, चिंपैंजी में से इवॉल्व हुए हैं, तो वो हमारे लिए बहुत शॉकिंग हो जाता है. तो हमारा बहुत एक्साइटमेंट रहता है ये जानने का कि एक लाइक एक चिंपैंजी, एक एप में से हम लोग कैसे डेवलप हो सकते हैं, लाइक हम लोग ह्यूमन बींग्स इतने डेवलप और जो मंकीज होते हैं वो इस टाइप के. तो जब हम फर्दर स्टडीज़ करते हैं तो हमारी बहुत सारी जो चीज़ें होती हैं माइंड में वो क्लियर होती हैं, थिंग्स क्लियर होती हैं माइंड में कि हाँ कैसे एक इवोल्यूशन है या कैसे एक डेवलपमेंट हुआ होगा. तो सिमिलरली ऐसी ही कुछ चीज़ों को जानने के लिए हम लोग स्टडी करते हैं फॉसिल फ्यूल्स की, क्योंकि फॉसिल फ्यूल्स ही एक ऐसा तरीका है जिससे हम पता लगा पाएं कि हमारे फ्यूचर में जो एनिमल्स होंगे वो कैसे दिखते होंगे. लाइक उनके फंक्शंस तो हम जान नहीं सकते, अगर हमें कुछ एविडेंसेस ऐसे मिल जाते हैं जिससे हमें पता चले कि उनके फंक्शंस क्या हुए होंगे, दैट इज़ ओके. बट बहुत बार हम लोगों को मेन तो पता ही जस्ट फॉसिल्स की वजह से उनके स्ट्रक्चर के बारे में पड़ता है. लाइक डायनासोर्स को किसी ने नहीं देखा है, बट डायनासोर्स का जस्ट फॉसिल से ही हमें पता चला कि हाँ डायनासोर्स इतने बड़े ह्यूज जो है वो स्ट्रक्चर में होते होंगे, उनका ये काम होता था, वो मुँह से आग निकालते थे एंड समथिंग समथिंग लाइक. तो ये सारे अगर एविडेंसेस हमें मिल रहे हैं तो वो हमें एवोल्यूशन की वजह से ही मिल रहे हैं. तो दैट इज़ उनकी स्टडी करना इज पैलियोन्टोलॉजी. नेक्स्ट इज एज ऑफ फॉसिल. यूजुअली जो फॉसिल्स होते हैं उनके एक तरीका होता है हमारा पता लगाने का. हम लोग फॉसिल्स को यूजुअली इस तरीके से यूज़ करते हैं या पता लगाते हैं, लाइक अगर मैं सपोज करूं कि सबसे पहले आने वाली लाइक डायनासोर्स होंगे जो बहुत सालों पहले यहाँ पे आए एंड मिलियंस ऑफ ईयर्स, मतलब बहुत सारा हमारे पास कंप्लीट टाइम पीरियड भी नहीं है, लॉन्ग अगो वो जब उनकी डेथ हुई होगी तो वो कहीं ना कहीं रॉक्स में और जो हमारी सैंड होती है उसके अंदर मिक्स हो गए होंगे एंड ज़मीन के नीचे दब गए होंगे. उनकी लेयर जो है वो कवर हो गई वापस से. उनके बाद कोई लाइक फिशेज होंगी, एक पॉन्ड वहाँ पे क्रिएट हो गया रेन आने की वजह से एंड वो फिशेज की डेथ हो गई होगी. उसके बाद हमारे पास कौन किसकी डेथ होगी, हमें सैंड के नीचे कौन मिलेगा, दैट इज फिशेज. अगर फिशेज के बाद जो है लाइक मान लो किसी हॉर्स की डेथ हो गई, तो हमें पता है जो हॉर्स है वो सबसे रीसेंट इवोल्यूशन है. इट मीन्स हमारे सामने हॉर्स जो है हमें विजिबल है, हमें पता है कि हॉर्स कैसा दिखता है, उसके फंक्शंस क्या होता है. तो अगर हम डिग करेंगे
एंड सबसे पहले अगर हमें हॉर्स की फॉसिल मिल रही है तो हमें पता है कि हॉर्स सबसे अपडेटेड एनिमल है, दैट इज सबसे अभी रीसेंट एनिमल है, इनमें कोई एवोल्यूशन नहीं आए हैं, कोई चांसेस नहीं है. जब हम उसे भी डिक करेंगे तो हमें फिश के बारे में पता चलेगा. तो जब हम अभी के फिश को पुरानी उस फॉसिल से कंपेयर करेंगे तो हमें पता चलेगा कि लाइक फिशेज के अंदर क्या एवोल्यूशनरी चेंजेस आए. एंड देन वापस से हम उसे वापस से डिक करेंगे एंड जब डिक करने के बाद हमें जब डायनासोर का फॉसिल मिलेगा तो हम उस फिश से कंपेयर कर सकते हैं कि लाइक इतना एनलार्ज एनिमल भी हुआ होगा एंड डिफरेंट एनिमल से भी हम उसे कंपेयर कर सकते हैं. पर इससे हमें एक आइडिया मिल जाता है कि सबसे पहले कौन सी स्पीशीज आई होगी, उसके बाद कौन सी स्पीशीज आई होगी और अभी की रीसेंट स्पीशीज क्या हैं. तो वैसे ही फॉसिल्स के बारे में जानने के लिए हमारे पास टू मेथड्स होते हैं. मान लो हमने डिक किया एंड कुछ फॉसिल्स हैं, फॉसिल्स इज डेड रिमेन. जो डेड रिमेन होता है किसी एनिमल के मर जाने के बाद, उनका जो डेड रिमेन होता है यूजुअली ज़्यादातर तो जो फॉसिल्स आते हैं वो बोन्स फॉर्म में ही हमें मिलते हैं. तो उन बोन्स के बारे में पढ़ना एंड पता लगाना कि वो कब के होंगे, उनका टाइम पीरियड क्या हुआ होगा, दैट इज़ हमारा फॉसिल्स की एज जानना एक प्रोसेस होता है. हम लोग दो तरीके से फॉसिल्स की एज को डिटरमाइन कर सकते हैं. वन इज़ बाय डिटरमाइनिंग द रेशियो ऑफ डिफरेंट आइसोटॉप ऑफ द सेम एलिमेंट इन द फॉसिल, ऑल्सो नोन एज कार्बन डेटिंग. कार्बन डेटिंग इज मोस्ट फेमस मेथड, सबसे फेमस सबसे इजी मेथड होता है ये जानने का. लाइक आप लोग बहुत अच्छे से इस चीज़ को समझ लेना प्लीज़, क्योंकि बहुत बार 5 mark और 3 mark क्वेश्चन ये आ जाता है कि हाउ वी कैन कम टू नो अबाउट द फॉसिल एज. तो टू मतलब लाइक ये पार्ट्स में आता है यूजुअली, तो 3 marks या 2 marks में ये क्वेश्चन आ सकता है. 5 mark क्वेश्चन में अब टाइप ऑफ पार्ट आपका सेकेंड या फर्स्ट पार्ट में पूछा जा सकता है. तो जो फॉसिल्स हैं उनको हम एक तरीके से तो फर्स्ट पॉइंट इससे पता लगा सकते हैं बाय कार्बन डेटिंग. यूजुअली जो कार्बन होते हैं उसके डिफरेंट आइसोटॉप्स होते हैं, तो अगर उनकी अगर हमें वो मिल जाता है तो उसकी जो लाइफ होती है यूजुअली उनके हाफ फॉर्म में होती है. अगर किसी का C20 है या 500 समथिंग कुछ उनका कार्बन कंटेंट है, तो कार्बन कंटेंट 500 है और हमें वो चीज़ उस टाइम पे 500 में मिली तो हम उसको बिल्कुल हाफ कर देंगे. 500 का हाफ हो गया हमारा 250, तो 250 हम लोग जब जैसे ही बैक जाएंगे तो इट मीन्स उसका जो वैल्यू है वो 250 है और उसे हम उनकी लाइफ टाइम डिटरमाइन कर सकते हैं. तो दैट इज कार्बन के आइसोटोप्स का हम लोग बिल्कुल उनकी लाइफ को हाफ कर देते हैं और उनका जो लाइफ का हाफ पार्ट होता है वो उनके एज ऑफ फॉसिल के बारे में बताता है, ताकि हमें ये पता लग सके कि जो फॉसिल हमें मिला है वो रीसेंट है या कितने सालों पुराना है. सेकंड इज मिसिंग लिंक्स. दीज आर दोज एक्सटिंक्ट ऑर्गेनिज्म विच हैड द कैरेक्टर ऑफ टू डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ ऑर्गेनिजम्स, एग्जाम्पल आर्कियोप्टेरिस. मिसिंग लिंक्स होते हैं कभी कभी, जैसे हमें कुछ कुछ ऐसे फॉसिल्स मिल जाते हैं जिनके अंदर दो जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं. लाइक जैसे आर्कियोप्टेरिस, आर्कियोप्टेरिस एक ऐसी स्पीशीज है बिल्कुल जो डायनासोर्स की तरह दिखती है. बिल्कुल इनकी जो बॉडी होती है, इनका जो वेट होता है, लमसम जो होता है वो बिल्कुल डायनासोर्स की तरह होता था. एंड आर्कियोप्टेरिस जो होते थे उनके सारे कैरेक्टर्स बिल्कुल डायनासोर्स की तरीके के थे, बट इनके पास फेदर्स हुआ करते थे. जब हमें आर्कियोप्टेरिस के बारे में पता चला लाइक उनके पास फेदर्स हैं, यूजुअली इनके ये फेदर्स उड़ने में कम, उनकी बॉडी को कवर करने में ज़्यादा काम में आते थे, क्योंकि इनके पास कोई फरी हेयर तो होते नहीं थे जो कि इन्हें जो विंटर सीजन है उस चीज़ों से सेव कर पाए. तो विंटर्स में और एनवायरमेंटल कंडीशन से खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए अपने फेदर्स को कवर कर लेते थे एंड जैसे उसको कवर करते थे तो उनको प्रोटेक्शन मिल जाता था आउटर एनवायरमेंटल कंडीशन से. बट फेदर का होना कहीं ना कहीं हमारे जो बर्ड्स हैं उन स्पीशीज को मैच कर रहा है. तो हम लोग का एक ये मिसिंग लिंक है बीच का, जो कि कनेक्ट कर रहा है कहीं ना कहीं बर्ड्स को एंड वन कनेक्ट कर रहा है डायनासोर्स को. तो हम ये बोल सकते हैं कि डायनासोर्स के बाद अगर किसी का डेवलपमेंट हुआ है दैट इज बर्ड्स का डेवलपमेंट हुआ है. तो ये एक मिसिंग लिंक हमें एक आइडिया देता है कि हाँ इसके बाद ये जो इवोल्यूशन हुआ होगा एंड उसके बाद ये ऑर्गेनिज्म ये जो स्पीशीज होगी ये इवॉल्व हुई होगी, राइट. नेक्स्ट इज आर्टिफिशियल सिलेक्शन. हम लोग आर्टिफिशियल सिलेक्शन जो है वो इवोल्यूशन ऑफ प्लांट्स के अंदर पढ़ने वाले हैं. तो अगर आपसे इवोल्यूशन ऑफ प्लांट पूछा जाए या आर्टिफिशियल सिलेक्शन प्लांट्स के अंदर पूछा जाए, आप दोनों के अंदर लिखोगे सेम थिंग ही, दैट इज इवोल्यूशन ऑफ प्लांट के बारे में. चलो हम डायग्राम से ये चीज़ समझ लेते हैं. पहले हम देख लेते हैं आर्टिफिशियल सिलेक्शन होता क्या है. आर्टिफिशियल सिलेक्शन इज अ प्रोसेस बाय विच मैन सेलेक्ट ट्रेट्स ऑफ ऑर्गेनिजम्स, प्लांट्स एंड एनिमल यूजफुल फॉर हिम. कभी कभी हम लोग ना बहुत मतलबी होते हैं, हमें ना वेस्ट से कोई मतलब नहीं होता है. अगर कोई फ्रूट है बहुत ज़्यादा कड़वा है और हमारे किसी काम में ही नहीं आ रहा है, हाँ अगर उसकी कोई मेडिकल इंपॉर्टेंस होगी तो हम उसे सेव करके रखेंगे. लाइक नीम, नीम कोई फ्रूट नहीं देता पर हमें पता है उसकी मेडिकल इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होती है, तो हम उसे ग्रो भी करते हैं, हम उसे यूज़ भी करते हैं, डिफरेंट फॉर्म में इंटेक भी करते हैं. बट अगर ये कोई प्लांट है जिसका हमारा कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं है लाइफ में तो हम उसे यूज़ नहीं करते. वैसे ही कुछ कुछ डिराइव
करने के लिए कुछ चीज़ें, लाइक अगर हमें कोई फ्रूट है जो बहुत ज़्यादा कड़वा या हमें बहुत ज़्यादा सॉर मिल रहा है और हमें उसे मीठा करना है, स्वीट करना है, तो हम क्या करेंगे उसके अंदर डिफरेंट ट्राई करेंगे कि उनमें ऐसा कुछ चेंज हो लाइक रिप्रोडक्शन टाइम पे कि उनके जो जेनेटिक हैं, जीन्स हैं, उनमें कुछ ना कुछ डिफरेंस आए और जो जो हमारा आने वाला जो फ्रूट हो वो कहीं ना कहीं कम सोर निकले। हम लोग भी देखते हैं मैंगोज की इतनी डिफरेंट वेराइटीज़ देखते हैं, डिफरेंट वेराइटीज़ ऑफ डिफरेंट जो प्लांट्स हैं और जो फ्रूट्स हैं उनकी हमें मिलने लगी है जो हमने कभी देखी भी नहीं होगी। दैट इज़ आर्टिफिशियल सिलेक्शन। आर्टिफिशियली जब हम कुछ चेंजेस करते हैं प्लांट्स के अंदर ताकि हमें कुछ डिज़ायरिंग कैरेक्टर्स मिल पाए, दैट इज़ हमारा आर्टिफिशियल सिलेक्शन। द वाइल्ड कैबेज प्लांट इज़ अ गुड एग्जाम्पल। जो वाइल्ड कैबेज होता है वो हमारा सबसे बेस्ट एग्जाम्पल होता है एवोल्यूशन को समझने का, क्योंकि हमारा जो वाइल्ड कैबेज है वो सिर्फ एक तरीके से नहीं, वाइल्ड मस्टर्ड जो प्लांट है उनसे हमें 1, 2, 3, 4, 5 डिफरेंट टाइप के जो फ्रूट्स हैं या जो वेजिटेबल है वो खाने को मिलती है। दैट इज़ वन इज़ कॉलीफ्लावर, यूजअली स्टर्लिटी ऑफ फ्लावर। जो ह्यूमन बींग्स थे उस टाइम पे, उन्होंने जब फर्स्टली जब वाइल्ड कैबेज आया तो उन्होंने उसको चेंज उसके यूज़ के हिसाब से उनको ग्रो करना स्टार्ट कर दिया। फर्स्टली जब उन्होंने फ्लावर पार्ट को स्ट्राइल करना स्टार्ट कर दिया तो उन्होंने सिर्फ उनका फ्लावर पार्ट यूज़ करना एंड ग्रो करना, इनके डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज़ थी वाइल्ड कैबेज की, तो उन्होंने जस्ट कॉलीफ्लावर को जो हमारा था उसको यूज़ करना स्टार्ट कर दिया एंड ग्रो करना स्टार्ट कर दिया, तो एक रीज़न में कॉलीफ्लावर बहुत ज़्यादा ग्रो होने लगा। नेक्स्ट जो पर्सन था उन्हें लगा कि उनके जो सप्रेशन ऑफ फ्लावर डेवलपमेंट, जब जो फ्लावर होता है वो कम्प्लीटली ग्रो नहीं कर पाता तो वो सप्रेस हो जाता है जिसकी वजह से उसमें कम्प्लीट जो ग्रोथ है वो नहीं हो पाती, तो उन्हें लगा कि अगर हम फ्लावर की ग्रोथ को सप्रेस कर देंगे तो हमारे पास न्यू स्पीशीज जनरेट हो सकती है। तो उन्होंने सेम तरीके से बार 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 प्लांट्स का वही जो स्पीशीज था उसको ग्रो करना स्टार्ट कर दिया। जैसे उन्होंने इस वेराइटी को ग्रो किया तो हमारे पास नंबर ऑफ ब्रोकलीज जो हो चुकी थी वो बहुत ज़्यादा डेवलप हो गई। थर्डली उन्होंने कैबेज में भी सेम किया, जब उन्होंने लीफ पार्ट को यूज़ करना स्टार्ट कर दिया तो वो केल बन गया, जब उन्होंने लेटरल मेरिस्टम जो होता है नीचे का जो मेरिस्टम पार्ट होता है उसको यूज़ करना स्टार्ट कर दिया तो वो कोलराबी बन गया। दैट इज़ कि जस्ट एक स्पीशीज़ की एक वेराइटी को जब हम बहुत ज़्यादा फर्दर आर्टिफिशियली सेलेक्ट करने लग जाते हैं, उसी को ही यूज़ करने लग जाते हैं, तो वो कहीं ना कहीं नंबर्स में बढ़ जाता है। उसकी वजह से एवोल्यूशन या टाइप ऑफ हम उसको बोल सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं एक स्पीशीज़ के चेंज की वजह से हमें 5-5 वैरायटीज है जो प्लांट्स के अंदर देखने को मिलती है। ह्यूमन एवोल्यूशन, हमारे ह्यूमन बींग्स में ऑब्वियसली बात है कि हम लोगों ने भी बहुत सारा एवोल्यूशन किया है, जैसा कि मैंने आपको बीच में एग्जांपल दिया था कि चिंपैंजी, ऐप और इन सब से डेवलप होना हमारे लिए बहुत ज़्यादा अजीब है, बट हाँ यस, मतलब जब आप पढ़ोगे तो ये बहुत इंटरेस्टिंग है, बट राइट नाउ हमारे कोर्स में नहीं है कि हमने डेवलपमेंट कैसे किया होगा। यूजुअली जो आपके कोर्स में इज़ कि ह्यूमन बींग्स हैव इवॉल्व फ्रॉम चिंपैंजी, बहुत पहले का टाइम ऐसा बोला जाता था कि जो ह्यूमन बींग है वो चिंपैंजी से इवॉल्व हुए हैं, बट अगर हमारा कोई बहुत कनेक्टेड एंसेस्टर है तो वो हमारे एप्स थे, राइट। ह्यूमन एवोल्यूशन वॉज स्टार्टेड इन अफ्रीका एंड अर्लीस्ट ह्यूमन टाइप वॉज ऑस्ट्रेलोपिटेकस एफ्रिकेनस। जो हमारा सबसे पहला ह्यूमन बींग डेवलप्ड हुआ था, ह्यूमन डेवलप हुआ था, दैट वॉज अफ्रीका में हुआ था, एंड जब अफ्रीका में वो डेवलप हुआ तो उसको नाम हमने दिया ऑस्ट्रेलोपिटेकस एफ्रिकेनस। एफ्रिकेनस इज अफ्रीका का डेवलपमेंट, राइट। Some of these ancestors spread across Africa and migrate towards Central Asia, South Asia, etc. अब धीरे धीरे obviously बात है वो human being है तो एक जगह तो रुकेंगे नहीं, जब animals एक जगह नहीं ठहरते वो different different reasons में चले जाते हैं, तो वैसे ही ये लोग भी अफ्रीका से connected जो आसपास के links थे, आसपास के जितनी भी जगह थी land वहाँ पे फैल गए, तो जो अफ्रीका में human जो था वो सबसे पहला develop हुआ था वो धीरे धीरे दूसरे reasons में चले गए, कुछ अमेरिका साइड चले गए, कुछ साउथ अफ्रीका के साइड चले गए। जब वो लाइक अमेरिका जाएंगे तो ऑब्वियसली बात है अमेरिका की तरफ जो उनका टेम्परेचर होता है, इन्वायरमेंटल कंडीशन, वो इतनी ज़्यादा धूप, इतनी ज़्यादा इक्वेटर साइड नहीं आती है, वो थोड़ा सा पोलर रीजन में हो जाता है, तो वहाँ पे जो इन्वायरमेंटल कंडीशन है ऐसी नहीं है कि आप ज़बरदस्ती जो आपका कलर हो वो डार्क हो जाए या बहुत ज़्यादा कंप्लीट फेयर हो जाए। वहाँ पे जो कलर होता है यूजुअली लोगों का बहुत लाइट होता है, आपने भी देखे होंगे जो बाहर के फॉरेनर्स आते हैं वो काफ़ी लाइट कलर होते हैं, बहुत फेयर होते हैं इंडिया कलर। अब जब वो साउथ अफ्रीका गए तो हम तो साउथ अफ्रीका यू नो दैट, मतलब लाइक जो साउथ अफ्रीका के इन्वायरमेंटल कंडीशन होते हैं तो वहाँ बहुत ज़्यादा
ज़्यादा धूप पड़ती है एंड धूप की इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से उनका कलर जो होता है कॉम्प्लेक्शन यूजुअली डार्क होता है. तो वैसे ही इनके अंदर भी डिफरेंट रेसेस बनने लगी एंड इनके जो कलर्स थे, इनके थोड़े से नोज़ के स्ट्रक्चर, हेयर स्ट्रक्चर बहुत डिफरेंट होने लगे. आज भी अगर हम कंपेयर करते हैं डिफरेंट कंट्रीज से, तो उनके कुछ फेशियल एक्सप्रेशन जो होते हैं वो हम लोगों से चेंज होते हैं. लाइक जो चाइना में जो ह्यूमन बींग्स होते हैं वो यूजुअली उनकी जो आईज़ होती हैं, हम लोग बहुत बोलते हैं चाइनीज़ आईज़, तो दैट इज़ उनकी बहुत छोटी सी एंड पतली सी एलोंगेटेड आईज़ होती हैं. बट हमारे यहाँ पे जो इंडिया में आईज़ होती हैं वो नॉर्मल बल्जिंग होती हैं, नॉर्मल साइज़ की होती हैं, इतनी ज़्यादा पतली नहीं होती. तो दैट इज़ उस टाइप के कुछ चेंजेस थे जो उस टाइम पर फॉर्म होने लगे. दैट इज़ होमोसेपियंस, फर्स्ट ह्यूमन टाइप इवॉल्व, जो हमारे यहाँ पे सबसे पहला ह्यूमन जो टाइप था इवॉल्व हुआ था, दैट वाज होमोसेपियन. डिफरेंट टाइप ऑफ रेसेस इन मॉडर्न मैन वर, जो डिफरेंट रेसेस हमें मिले मॉडर्न ह्यूमन बींग्स में, दैट वर नेग्रॉइड, कोकेशियन, ईस्टर्न, मैंगलॉइड एसेट्रा. ओके, सो शैल वी स्टार्ट आवर क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस. फर्स्ट एमसीक्यू क्वेश्चन इज द थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन ऑफ स्पीशीज बाय नेचुरल स्पीशीज by natural selection was given by, जो theory of evolution of species थी natural selection के through वो किसने दी थी, that was Darwin. जो Darwin थे उन्होंने ही natural selection की theory दी थी. उनका ही कहना था कि अगर आप खुद को nature के हिसाब से select कर लेते हो या nature अगर आपको select कर लेता है तो आप कहीं ना कहीं evolve हो गए, आप कहीं ना कहीं आपकी species continue रहेगी. अगर nature आपको select नहीं कर पा रहा तो it would be difficult for you to survive in that nature. तो that is हमारा Darwin. Second is, if the fossil of an organism is found in deeper layer of earth, then we can predict that, अगर कोई fossil आपको बहुत ज़्यादा deeper layers में मिल रहा है तो हम उसे क्या predict कर सकते हैं. First is, the extinction of organisms has occurred thousand of years ago, जो उनका extinction हुआ होगा वो बहुत सालों साल पहले हुआ होगा. The extinction of organism have occurred recently, शायद उनका extinction बिल्कुल recently मिला है, हुआ है. द फॉसिल पोजीशन इन द लेयर ऑफ अर्थ इज़ नॉट रिलेटेड टू इट्स टाइम ऑफ एक्सटेंशन, मतलब फॉसिल का पोजीशन का होना वो ऊपर लेयर में मिल रहा है, नीचे लेयर में मिल रहा है, उसका कोई कनेक्शन नहीं है उनके एक्सटेंट होने से. टाइम ऑफ एक्सटेंशन कैन नॉट बी डिटरमाइंड, हम लोग बिल्कुल लेयर से पता ही नहीं लगा सकते कि एक्सटेंशन का टाइम क्या रहा होगा. सो आवर आंसर इज द एक्सटेंशन ऑफ ऑर्गेनिज्म हैव अकर्ड थाउजेंड ऑफ ईयर अगो. ऑब्वियसली बात है वो बहुत डीप सीटेड हमें किसी का फॉसिल मिल रहा है तो हम ये तो अज्यूम कर सकते हैं कि इसको लाइक एक्सटेंट होने में बहुत ज़्यादा टाइम हो गया है, बहुत थाउजेंड ईयर्स अगो कहीं ना कहीं वो जो ऑर्गेनिज्म होगा एक्सटेंट हुआ होगा. नेक्स्ट इज हमारा रीजनिंग एंड असर्शन प्रैक्टिस, दैट इज हमें पता है इनको आंसर कैसे करना है. फर्स्ट ऑप्शन, बोथ असर्शन एंड रीजन आर ट्रू, एंड रीजन इज करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ असर्शन, दोनों के दोनों ठीक है एंड उनका जो एक्सप्लेनेशन है दैट इज करेक्ट. सेकेंड इज बोथ असर्शन एंड रीजन आर ट्रू बट रीजन इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ असर्शन, दोनों के दोनों ठीक है बट उसका जो रीजन है वो एक्सप्लेनेशन को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर रहा है. If assertion is assertion is true but the reason is false, जो assertion है वो तो true है और reason जो है वो false है. और secondly, assertion is false but the reason is true, assertion false है पर reason जो है वो true है. So our first assertion and reason question is, ear muscles of external layer in men are poorly developed. जो ear muscles होती हैं हमारी बाहर की ears के अंदर वो बहुत poorly developed होती हैं. आपको भी पता होगा लाइक आपने भी सुना होगा कि धीरे धीरे जो हमारा ईयर पिन्ना है और ईयर लोब्स हैं वो कहीं ना कहीं ह्यूमन बॉडीज़ में अब धीरे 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 करके जैसे इवोल्यूशन होता जा रहा है तो वो थोड़े से रिड्यूस होते जा रहे हैं. जैसे पहले जो ईयर पन्ना होता था वो हमारा बिल्कुल ओपन होता था, उनमें स्पेस हुआ करता था, बट अब जितनी स्पीशीज़ न्यू डेवलपमेंट हो रहे हैं, न्यू बेबीज़ बॉर्न हो रहे हैं, उनके अंदर ये जो ईयर पिन्ना है ये बिल्कुल ऐसे कनेक्टेड चिपका हुआ आ रहा है, क्योंकि इसके पीछे ऐसा जस्ट रीज़न दिया जा रहा है कि हम ईयर पिन्ना को यूज़ नहीं करते हैं. इट मीन्स कि ये हम लोग कह सकते हैं कि हाँ जो हमारी ईयर मसल्स है एक्सटर्नल वो बहुत पुअरली डेवलप्ड है, वो अच्छे से इतना डेवलप है नहीं. इट कैन बी करेक्ट, एक्चुअल में हमारी जो बाहर की मसल्स हैं वो इतनी डेवलप नहीं है. अगर आप चाहोगे कि आपका जो माइंड है उसे आप हैंड्स को मूव करो तो यस हमारी ये मसल्स जो है वो डेवलप्ड है, हम इन्हें मूव करवा सकते हैं, हम हमारी फिंगर्स को मूव करवा सकते हैं. बट अगर आपसे बोला जाए कि आप ईयर्स को मूवमेंट करवाओ तो वो हमारे लिए पॉसिबल नहीं है जब तक कि हम उसके ऊपर कोई मस्कुलर फोर्स ना लगाएं. तो यस इट इज़ पुअरली डेवलप्ड. सेकेंड इज दीज मसल्स आर यूजफुल विच मूव एक्सटर्नल ईयर फ्रीली टू डिटेक्ट साउंड एंड एफिशियंटली.
हमारी जो ईयर पिन्ना होते हैं वो मसल्स बहुत इजीली हमारी मूवमेंट कर सकती हैं ताकि हम साउंड को एफिशिएंटली सुन सकें. तो ऐसा तो कभी नहीं हुआ कि अगर मुझे किसी की बात सुननी है तो मैं अपने ईयर्स को मूव करूँगी. नॉट पॉसिबल. डायरेक्टली जो ईयर पिन्ना होता है वो जस्ट हमें साउंड को कलेक्ट करने में हेल्प करता है एंड कलेक्ट होकर जो साउंड होती है वो हमारे ईयर्स में चली जाती है. बट हम ये नहीं बोल सकते कि दैट इज़ द रीज़न कि हमारी ये बहुत अच्छे से मतलब लाइक मूवमेंट करता है. मूवमेंट तो मैंने कभी मेरे ईयर्स को करते हुए नहीं देखा. बट हाँ, ये ज़रूर देखा कि कुछ एनिमल्स होते हैं जैसे वो कोई भी साउंड सुनते हैं तो उनके ईयर्स मूव करते हैं. जब उनके ईयर्स मूव करते हैं तो उनके ईयर्स जो बिल्कुल ऐसे लीन डाउन होते हैं वो ऊपर की तरफ हो जाते हैं एंड वो बहुत स्ट्रिक्टली उस चीज़ को बहुत लिसनिंग और बहुत सुनना स्टार्ट कर देते हैं. इट मीन्स उनके अंदर में भी ये चीज़ बहुत अच्छे से डेवलप्ड हो, पर ह्यूमन बींग्स में तो ये चीज़ नहीं होती है. सो द आंसर इज असर्शन इज ट्रू बट द रीज़न इज फॉल्स. असर्शन तो बिल्कुल ठीक है बट जो उसका रीज़न दिया गया है कि वो बहुत अच्छे से मसल जो होती हैं वो कलेक्ट करने में और ये रीज़न जो गिवन है दैट इज़ रॉन्ग. क्योंकि हमारा पुअरली उनका होना कहीं ना कहीं हमारे ईयर से कनेक्टेड नहीं होता है. हम मान सकते हैं कि हमारा एक्सटर्नल जो ईयर है वो हमें कहीं ना कहीं इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने में हेल्प कर रहा है. बट हम लोग असर्शन ये बोल रहे हैं कि हमारे ईयर्स पुअरली डेवलप्ड है और हम रीज़न ये दे रहे हैं कि वो हमारे एक्सटर्नल ईयर जो हैं वो मूव करके मूवमेंट करते हैं एंड उसको बहुत अच्छे से वो दे रहे हैं. तो उनका कहीं ना कहीं रीज़न जो है वो बिल्कुल कनेक्ट नहीं हो रहा. तो दैट इज़ असर्शन इज़ ट्रू बट द रीज़न इज़ फॉल्स. असर्शन स्पेसिएशन इज द प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्पीशीज फ्रॉम अ प्री एग्जिस्टिंग वन. स्पेसिएशन जो होता है दैट इज़ अ प्रोसेस जब हम प्री एग्जिस्टिंग होते हैं उनके अंदर जब डेवलपमेंट आते हैं वेरिएशन आते हैं तो उन वेरिएशंस को हम लोग स्पेसिएशन बोलते हैं. दैट इज़ प्री एग्जिस्टिंग पहले एग्जिस्ट करने वाली स्पीशीज के अंदर कुछ ऐसे चेंजेस आना जिसकी वजह से उनके अंदर कुछ वेरिएशन कॉज हो. तो दैट प्रोसेस इज नोन एज स्पेसिएशन. हर किसी में स्पेसिएशन प्रोसेस होगा तभी तो एवोल्यूशन होगा. बहुत बार जब धीरे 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 दो स्लो स्पेसिएशन प्रोसेस चलता रहेगा तभी तो वहाँ पे एवोल्यूशन कॉज होगा. तो दैट इज़ कि हमारा स्पेसिएशन इज़ अ प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ अ न्यू स्पीशीज फ्रॉम प्री एग्जिस्टिंग वन. ठीक है, ये जो चीज़ है डेफिनेशन है स्पेसिएशन की, दिस इज़ करेक्ट. सेकेंड रीज़न फॉर दिस इज़ म्यूटेशन प्लेज अ रोल इन स्पेसिएशन. जो म्यूटेशन होते हैं वो इन वेरिएशंस में, वो इन स्पेसिएशन में अपना जो रोल है वो प्ले करते हैं. तो ऑब्वियस ही बात है, आपने मतलब लाइक म्यूटेशन के बारे में पढ़ा होगा. म्यूटेशन इज स्लो चेंजेस. जब भी किसी जीन के अंदर इंफॉर्मेशन के अंदर, जेनेटिक इंफॉर्मेशन के अंदर चेंजेस आता है दैट इज़ म्यूटेशन. अगर जीन्स के अंदर चेंजेस ही नहीं आएंगे तो स्पेसिएशन कैसे होगा, लाइक वेरिएशंस कैसे आएंगे. और वेरिएशंस ही नहीं होंगे तो स्पेसिएशन प्रोसेस वहाँ पे पॉसिबल ही नहीं है. तो ये स्पेसिएशन इज़ कि उनके अंदर प्रोसेस में न्यू स्पीशीज का फॉर्म होना. एंड वो क्यों हो पा रहा है, जस्ट बिकॉज ऑफ म्यूटेशन. सो आर आंसर इज़ बोथ असर्शन एंड रीजन आर ट्रू एंड रीजन इज़ द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ असर्शन. जो रीज़न है वो असर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है. 3 mark क्वेश्चन इज वॉट आर फॉसिल्स. फॉसिल्स हमारे क्या होते हैं. What do they tell us about the process of evolution? ये हमें evolution process के बारे में क्या बताते हैं. So first, fossils are impression or actual remains of hard parts of extinct organism preserved in different strata of sedimentary rocks. Usually, जो fossils होते हैं ये हमारे कुछ ऐसे solid substance होते हैं body में, जैसे कि मैंने आपको बोला था कि ज़्यादातर जो ये होते हैं ये हमारे bones ही होते हैं. ये hard substances जो होते हैं, ये हमारे expressions होते हैं, इनका किसी जगह पे sediments के अंदर settle down हो जाना and वहाँ पे रह जाना, layers जो होती हैं sedimentary rocks की उनके अंदर preserve हो जाना, that is fossil. Fossils are the organic relics of past life form. ये हमारे organic relics होते हैं, organic substances होते हैं जो कि हमारे past life के कुछ forms होते हैं. These are direct proof of evolution. ये एक direct proof है कि हाँ evolution हो रहा है, क्योंकि fossils जो होते हैं वो हमारे जो अभी के recent जो organisms होते हैं उनके fossils से बिल्कुल different होते हैं. Study of fossil have revealed that organism have gradually evolved into more complex form. और जो studies हैं उनसे ये ज़रूर हमें पता चला है कि जो organism है कभी कहीं ना कहीं धीरे धीरे gradually
और इवॉल्व हुआ है कॉम्प्लेक्स फॉर्म में. पहले एनिमल्स आए, देन मंकीज आए, चिंपैंजीज आए और डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स आए, उसके बाद जाकर ह्यूमन बींग्स आए जो कि सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स फॉर्म माना जाता है. अब जो और ह्यूमन बींग्स आ रहे हैं उनके अंदर कुछ ना कुछ एज इन माइंड डेवलप्ड आ रहे हैं या कुछ ना कुछ डेवलपमेंट आ रहे हैं. तो ये हमें कहीं ना कहीं फॉसिल्स इस चीज़ को बताते हैं या इस चीज़ को शो करते हैं, दैट इज़ कि कहीं ना कहीं ग्रेजुअल जो डेवलपमेंट है, इवोल्यूशन है, वो हो रहा है. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, कैन द विंग्स ऑफ अ बटरफ्लाई एंड विंग ऑफ बैट बी कंसिडर एज होमोलोगस ऑर्गन, वाई और वाई नॉट? क्या हमारे जो विंग्स होते हैं बटरफ्लाई के एंड जो विंग्स होते हैं बैट के, उनको कंसिडर किया जाता है होमोलोगस ऑर्गन में, एज दोनों के कहीं ना कहीं विंग्स हैं, प्रेजेंट हैं? तो अगर किया जा रहा है तो क्यों किया जा रहा है एंड क्यों नहीं किया जा रहा है? सो आंसर इज, दीज आर नॉट होमोलोगस ऑर्गन बिकॉज विंग्स ऑफ अ बटरफ्लाई आर फॉर्म फ्रॉम इंटेग्यूमेंट्स वाइल विंग्स ऑफ बैट आर मॉडिफाइड फॉर लिम्स विच सपोर्ट द पेटेजिया. यूजली हमारे होमोलोगस होते हैं जिनका कहीं ना कहीं ओरिजिन सेम हुआ हो बट फंक्शंस डिफरेंट हो. बट यहाँ हम लोग बात कर रहे हैं कि दोनों के पास विंग्स हैं, तो इनके पास विंग्स तो हैं, इट मीन्स हेल्प तो इनको फ्लाई करने में ही करते हैं, क्योंकि बटरफ्लाई भी फ्लाई करती हैं एंड हमारे जो बैट होते हैं वो भी, उनके पास विंग्स होते हैं फ्लाई करने के लिए. बट इन दोनों के जो स्ट्रक्चर होते हैं, ओरिजिन होता है, वो बिल्कुल डिफरेंट होता है. बैट की स्किन अलग होती है और जो उनके जो विंग्स होते हैं वो बिल्कुल डिफरेंट होते हैं और बटरफ्लाई के विंग बिल्कुल डिफरेंट होते हैं, इसलिए हम उन्हें होमोलोगस ऑर्गन नहीं बोल सकते. 5 mark क्वेश्चन इज, हाउ टू फॉसिल हेल्प इन स्टडिंग एवोल्यूशन? जो फॉसिल्स होते हैं वो हमें इवोल्यूशनरी स्टडीज़ में कैसे हेल्प करते हैं? यूजुअली फॉसिल्स पे आने के क्वेश्चंस जो होते हैं, चांसेस वो ज़्यादा होते हैं. फॉसिल्स पे कभी ना कभी छोटा 1 mark, 2 mark और 3 or 5 mark क्वेश्चन पार्ट्स के फॉर्म में ही सही बट पूछा जाता है. तो फॉसिल्स को इसलिए हमने बार बार रिपीट किया है ताकि जो फॉसिल्स से रिलेटेड हमारी समरी है वो बिल्कुल क्लियर हो जाए. फॉसिल्स आर एविडेंसेज ऑफ लाइफ बिफोर ह्यूमन बींग्स एग्जिस्टेड ऑन द अर्थ. फॉसिल्स जो है वो हमारे ऐसे एविडेंसेज हैं ह्यूमन बींग की लाइफ से रिलेटेड जो कि कभी एग्जिस्ट किए होंगे हमारे अर्थ पे. दे आर एविडेंसेज विच डिस्क्राइब द फॉर्म एंड पैटर्न ऑफ बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एट अ टाइम लॉन्ग बैक इन द हिस्ट्री ऑफ अर्थ. हमारे अर्थ पे जो हमारी हिस्ट्री रही होगी, हम पहले कैसे दिखते होंगे, हम पहले कैसे रहे होंगे, या हमारी कंप्लीट हिस्ट्री जो होती है वो कहीं ना कहीं हमें इकोलॉजिकली बताते हैं कि हमारा कैसे इवोल्यूशन हुआ है, कैसे चेंजेस हुए हैं, ताकि हम पहचान पाएं कि हम पहले कैसे थे और हम अब कैसे हैं. वन कम ऑन कंपेयरिंग डिफरेंट फॉसिल्स वी कैन ट्रेस द एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप बिटवीन देम एंड बिटवीन अ फॉसिल स्पेसिमन एंड इट्स नियरेस्ट लिविंग रिलेटिव. हम ये जान सकते हैं कि उसमें इकोलॉजिकल इवोल्यूशन क्या हुए हैं, पहले वाले में क्या चेंज थे, हमारे में क्या चेंज है और हम दोनों लोगों में कनेक्शंस क्या हैं, दो ऑर्गेनिजम्स के अंदर क्या कनेक्शंस हैं, वो कहाँ रहे होंगे, किसके बाद कौन सा आया होगा, कौन सी न्यू ऑर्गेनिजम्स हुई होगी, वो डेवलप हुई होगी, उनमें इवोल्यूशन हुआ होगा, ये सारी चीज़ें हम लोग जस्ट उस फॉसिल्स को देख कर, उनकी स्टडी करके बता सकते हैं. This will give a probable picture of the stages of evolution of that particular living specimen which exists today. और जिससे हमें एक पिक्चर मिल जाएगा कि आज हम लोग इवॉल्व कर रहे हैं, हम लोग इतना बोल रहे हैं कि हम कहीं ना कहीं चिंपैंजी एंड एप से आकर फॉर्म हुए हैं, डेवलप हुए हैं, इवोल्यूशनरी उनका हम लोग फॉर्म है, होमोसेपियंस के फॉर्म में हम लोगों का होमोसेपियंस अब हम हैं, बट पहले के टाइम पर हम लोग अफ्रीका में आए थे, अफ्रीका से हम डिफरेंट डाइवर्सिटीज़ बनी. आज इतनी सारी चीज़ें अगर हम ह्यूमन बींग्स के बारे में बोल पा रहे हैं तो कहीं ना कहीं वी ऑल नो कि हम लोगों को कहीं फॉसिल से, कुछ हमारी फर्दर पुरानी स्टडी से पता लगा है कि हाँ हम ऐसे होते होंगे. वरना अगर हमारे पास फॉसिल्स नहीं होते तो आज हम जान ही नहीं पाते कि हम लोग एक्चुअल हैं क्या और हम इवॉल्व किससे हुए हैं. वरना कभी हम एक मंकी को देखकर ये नहीं डिफाइन कर सकते कि एक टाइम तक वो मंकी हम हुआ कर रहे होंगे. लाइक हमारे अंदर डेवलपमेंट हुए हैं, लाइक वी हैड डेवलप्ड आवर सेल्फ, तभी आज हम होमोसेपियंस कहलाते हैं. लाइक हमारी स्पीशीज़ को होमोसेपियंस बोला जाता है क्योंकि हम लोग सबसे कॉम्प्लेक्स फॉर्म है एंड फर्दर डेवलपमेंट्स हमने करे हैं, इवोल्यूशंस किए हैं. तो ये जो भी स्टडी है, जो भी आज हम जान पा रहे हैं, दैट इज जस्ट बिकॉज ऑफ फॉसिल्स, राइट? थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. आई होप यू लाइक दिस वीडियो. प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट आवर चैनल.